अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम मोहम्मद उस्मान गनी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। और आज बाहर बारिश भी हो रही है और मैं फंसा बैठा हूँ यहाँ क्योंकि मुझे 200 चाइनीज़ स्टूडेंट्स के इंटरव्यू लेने हैं। उनकी इंग्लिश प्रोफिशेंसी बेसिकली चेक करनी है। तो आई एम रेडी हियर और स्टूडेंट्स का वेट कर रहा हूँ मैं। तो थैंक यू, जस्ट अपडेट देनी थी आपको। स्टे ब्लेस्ड।